प्रदेश में एक नए पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से आगामी 48 घंटों के दौरान बीकानेर, जयपुर, भरतपुर और कोटा संभाग में आंशिक बादल छाए रहने और मेघ गर्जन के साथ तेज हवाएं चलने की संभावना है। इस दौरान हल्की से मध्यम दर्जे की बारिश भी हो सकती है। राजधानी जयपुर में आज कई इलाकों में हल्की बारिश हुई। मौसम विभाग ने अधिकतम तापमान में 2 से 3 डिग्री सेल्सियस की गिरावट होने की और अधिकांश भागों में तापमान 45 डिग्री सेल्सियस से नीचे रिकॉर्ड होने की संभावना है। हालांकि इस बीच श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़ और भरतपुर में कहीं-कहीं हीट वेव दर्ज की जा सकती है।